ओके भैया जी, तो यहाँ पर एक्शन वाला में ये है एंड इंस्ट्रूमेंटल साउंड भी कर सकते हो। हो गया खत्म। एंड पियानो वाला भी। और भाई यहाँ पर भाई लोग आ गया हूँ एंड साउंड इफेक्ट जनरेशन वाला टूल है जो कि एक्सप्लोर करूँगा एंड इसमें काफ़ी बढ़िया जनरेट होता है एंड इसका मैंने 2-3 बार यूज किया है भाई। एंड फ्री तो होता है बट क्या होता है ये और सारे प्रॉब्लम आ जाते हैं बिकॉज नथिंग इज़ फ्री। तो इसको भी एक्सप्लोर करके एंड ये पहला आई थिंक टूल है इस फील्ड का जिसमें साउंड इफेक्ट जनरेशन फॉर एक्सप्लोर करेंगे इस टूल को। सो लेट्स ओपन करके देखते हैं। उससे पहले रेन का देख लो कैसा है। हाँ नेक्स्ट। ओके नेक्स्ट देख रहे हो भाई शाम का ये गांव में ये हमेशा आवाज करता रहता है इंसेक्ट्स। सो उसी का एंड यहाँ पर पहले से टैग करके रखा गया है जो कि बहुत सारे लोग ऐसा करवाते हैं गन शॉट। तो यहाँ पर कुछ भी टैप करके यहाँ पर क्लिक कर देना है। तो मैं क्या करूँ भाई स्नेक वाला स्नेक मारा है तो ऑलमोस्ट स्लो था बट स्नेक पर क्लिक करके समझ हमको तो लगता भी है कि बहुत घटिया जनरेट करेगा भाई बिकॉज सब कुछ अच्छा नहीं होता है। वो हो भी गया भाई बहुत जल्द हो जाता है। मैंने तुमको बताया नहीं बहुत जल्दी हो जाता है। अच्छा ये अजीब कुछ आवाज नहीं यार मतलब स्नेक की जगह पे सीख का आवाज आई थिंक डाल दिया एंड डाउनलोड करेगा हो जाएगा फिर। ओके तो साइन अप करना पड़ेगा। तो मेरा पहले वाला है ये किया था मैंने इससे। ओ भाई सो यहाँ पर लॉगिन करने के बाद यहाँ पर क्लिक मारता हूँ भाई लोग और क्या दिखाता है डाउनलोड सक्सेस कर सकते हो भाई एंड फिर चेंज करके देखते हैं। ओके सो भैया जी ये देखिए हम यहाँ पर कुछ भी डाल दिया एंड पढ़ सकते हैं भाई 15 मिनट का साउंड इफेक्ट जनरेट। फिर क्लिक मारेंगे ऐसे करके एंड उससे ज़्यादा टाइम लेना है बिकॉज ये थोड़ा ज़्यादा डबल है इसलिए। हो गया जनरेट सक्सेस। वाह भाई परफेक्ट मस्त जनरेट किया भाई। तुम जैसा चाहते हो वैसे फोन डाल के कर सकते हो भाई परफेक्शन तक पहुंच सकती हो। एंड डाउनलोड करने के लिए क्या करना है इस पर क्लिक करना है सो कर देंगे। एंड पहले से ही इसमें अगर ये है ना ये वाला डाल करके और फिर से जनरेट मार दो भाई बस ये सब टैग करके रखा रहता है। एंड रेनफॉल का एंड ये सब तो मैंने सुना ही ओ भाई देखो तो अच्छा ये सब भी है देखो। अच्छा कुछ गिलास वाले में कुछ दाने वगैरह गिराते ना वैसा कुछ है। जादू की छड़ी। अच्छा यहाँ पर क्या है। ओके भैया जी तो यहाँ पर एक्शन वाला में ये है एंड इंस्ट्रूमेंटल साउंड भी कर सकते हो। हो गया खत्म। एंड पियानो वाला भी और वायलिन इलेक्ट्रिक कीबोर्ड एंड ये वाला आनंददायक भाई बहुत मस्त लगा ये वाला मुझे। एंड ये बेबी लाफिंग उतना अच्छा नहीं था क्लैपिंग वाह वाह मस्त लगा यार सेलिब्रेशन। ओ ये भी मस्त है और एविडेंट साउंड जो अच्छा नॉइज रेस्टोरेंट टाइपिंग भी क्या अच्छा तो लेट की आवाज है। एंड ये है ग्लास लेटरिंग वाला थोड़ा गड़बड़ है ये ना ठीक। सो ये भाई एंड बेस 3 यहाँ पे लिखा है बेस के है ओके। एंड यहाँ पर बंद करते हैं भाई थोड़ा स्पीड मारूंगा एंड कटिंग करके ओके सो बाय बाय।